दोस्तों, तो आज के इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रही है। कोई भी इनकमिंग कॉल आप रिसीव करते हैं तो यहां पर आवाज़ नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें, तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए। फिर यहां पे सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। सिम 1 और सिम 2 यहाँ पे शो करेगा। जिस भी सिम कार्ड पर आवाज़ ना आने की प्रॉब्लम है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि सिम 1 पे मेरे फ़ोन में नहीं आ रहा है तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके ये ऑप्शन हो सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। और दोस्तों, ऑटो सेलेक्ट ऑन मिलेगा तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये 10 से 15 सेकंड के लिए सर्चिंग लेगा। फिर ऑटोमेटिकली ये हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। ऑटो सेलेक्ट आपने जो यहाँ पे ऑफ किया है तो इसे ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों इनकमिंग कॉल आएगी। जब आप रिसीव करके बात करोगे तो बेसिकली उधर से जो है वो आवाज़ आने लगेगी। ठीक है।